हेलो यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो आप लोग राइड एंजॉय करो। आज पीछे पिलियन बैठा के चल रहा हूँ, मतलब एक दोस्त है उसके साथ राइड पे निकला हूँ। पीछे मेरा दोस्त बैठा हुआ है। तो मेरे बाइक में एक मॉडिफिकेशन होने जा रहा है, मतलब उसके लिए मैंने ऑर्डर किया है। तो आपको उसका वीडियो भी मिल जाएगा। मतलब जेट एलईडी होता है ना, जो जेट शेप के होते हैं एलईडी, पीछे के लिए मैंने वो 2 ऑर्डर कर दिया है। उसके बाद उसमें लगेगा हैज़र्ड लाइट भी लग जाने वाला है। और बस इतना ही। इसका वीडियो आ जाएगा 2-3 दिन में। मैंने ऑर्डर किया था, कल ऑर्डर किया, तो उसे आने में अभी वक्त है। उसका वीडियो भी मिल जाएगा। वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। ज़्यादा नहीं बोलता, बस आप लोग एंजॉय करो राइड को। कुछ जानना हो तो कमेंट में ज़रूर बोल देना, ठीक है। ज़्यादा नहीं करना।
भोय कैसे रे इतना क्यों डरता है बे? एक महामारी ऊपर के देही होती तेरे भाई के ऊपर विश्वास रख। हाँ तेरे भाई के ऊपर विश्वास रख। तेरा भाई अब नहीं ठोकेगा किसी को। एक बार ठोक के उसे सीख आ गई है, समझ में आ गया। तो ये है मेरा दोस्त, टकला है जो